तो इन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई कब होगी? ये स्कीम ही किसानों को मदद नहीं कर रही है। और आपको याद होगा जब समाजवादी सरकार थी उस समय हम लोग इस स्कीम को इसलिए नहीं लागू कर रहे थे, जो किस्त है वो कंपनियों को ज़्यादा लाभ पहुंच रहा है, किसान को लाभ कम पहुंच रहा है। ये भेजा, इसका वीडियो अगर अपलोड कर सकें। हाँ ठीक है, प्ले करा देना। किसी ने बनाया वीडियो, एक हम यूट्यूबर ने, तो हमें किसी ने भेजा, तो हमने कहा आपसे भी शेयर कर लें। दोषी के खिलाफ कार्रवाई हो, वो इसलिए नहीं चल रहा है क्योंकि स्वजाति लोग हैं अपराधी उसमें। स्वजाति लोगों पर बुलडोजर नहीं चल सकता। और ये बलिया की जो घटना बता रहे हैं आप, थाना बता देना, मुझे याद नहीं है। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और इस मामले में आरोपी के साथ तस्वीर को लेकर भी अखिलेश यादव ने बयान दिया और कहा कि तस्वीर तो किसी के साथ भी हो सकती है। पार्टी भी चाहती है और सबसे भी बड़े समय मिले सबको, क्योंकि बहुत सेंसिटिव और बहुत बड़ा इशू है, कोई सामान्य इशू नहीं है। और सरकार के लोग इसमें शामिल है और देश के प्रधानमंत्री जी के क्षेत्र से चल रहा है। सुने में आया कि गाड़ियां जहां से खरीदी गई उन्होंने अपना डेटा ही हटा दिया है। जो गाड़ियां खरीदी गई हैं, एक है बनारस का कोई एजेंसी वाले, एक लखनऊ की एजेंसी वाले और एक जौनपुर की एजेंसी। कोडिंग सिर्फ गोरा धंधा चल रहा, क्या आपको लगता है इस पर राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है? इसमें मुख्यमंत्री जी का संरक्षण प्राप्त है। उसके लिए मैंने कहा STF हो, सीरफ टास्क फोर्स अलग से गठित हो, और जो STF है वो ना हो, क्योंकि STF में स्वजाति भी है और जौनपुर के सबसे ज्यादा है, तो इसलिए उससे उम्मीद आप नहीं कर सकते कि उसमें न्याय मिलेगा। और वो डेटा आपके पास होगा अगर आप दिखा सकें, अगर आप जानकारी कर सकें। अखिलेश जी, आपने अपने आप को क्षत्रिय कहा था पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो उसमें मैं तो ये चाहता हूँ कि वो दूसरे कहें कि हम शूद्र हैं। बात ही नहीं समझ पाए लोग। सवाल ले लीजिए भाई, हम ये कह रहे हैं ना कि अगर हम क्षत्रिय नहीं तो शूद्र कहते हैं, हमें क्यों नहीं कहते हैं शूद्र? उस पे ब्रिजभूषण शरण सिंह ने आपकी बात पे मोहर लगाई। उन्होंने कहा है कि हाँ बिल्कुल अखिलेश यादव क्षत्रिय है और क्षत्रिय क्या कहा उन्होंने? जन्म से होता है, जन्म से नहीं होता। क्या कहा उन्होंने? बिल्कुल आप क्षत्रिय हैं। तो मैं उनकी बात पूरी मान रहा हूँ। कर्म से होता है, जन्म से नहीं होता है। मैं उनकी बात मान रहा हूँ, मैं उनकी पूरी बात मान रहा हूँ। तो मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो आपके डिबेट में बहस कर रहे हैं वो कहें कि हम क्षत्रिय नहीं है, शूद्र हैं, ये बता दो। मैं हम तो आपको ऑप्शन दे रहे हैं ना, आप क्यों नहीं ऑप्शन स्वीकार कर रहे हो? लाइट बंद कर दो, प्ले कराइए। भाई अब निकाल दीजिए। यूपी में कब सिर्फ की काली कमाई से हुई टेरर फंडिंग, ईडी ने जांच की दिशा बदली, हुए चौंकाने वाले खुलासे। सीएम योगी ने कोडिंग भैया से क्यों किया किनारा, कोडिंग सीरत खान में दुबई में बैठे सरगना को बड़ा झटका, साफ जब खुद फंस जाओ। कई तस्वीरें दिखाई जा रही हैं, तो अगर हम तस्वीरों का ही सब कुछ ठीक मान लें और मेरे साथ खड़ा होने वाला ही अगर माफिया है, तो मेरी तस्वीर तो मुख्यमंत्री जी के साथ भी है, मेरी तस्वीर डिप्टी सीएम साहब के साथ भी है, मेरी तस्वीर दूसरे हाफ उनके साथ भी है। तो अगर मेरी तस्वीर और मुख्यमंत्री जी की तस्वीर आप देखते हैं तो माफिया किसको पाएंगे आप? यही कसूर रहा इनका, दिखाने को औरों के बच्चे गोद में खिलाते रहे, पर पैसों के लालच में बच्चों की जान दांव पर लगाते रहे। यही कसूर रहा इनका, ये अपनों को हर हाल में बचाते रहे, उनके गुनाह छिपाते रहे। जब खुलने लगा राज इनका तो औरों पर इल्जाम लगाते रहे।
किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री झूठ बोले और उसके साथ खड़े हुए जो पसंद नहीं कर सकते मुख्यमंत्री को वो झूठ बोलें, तो कल्पना कर सकते हैं कि प्रधानमंत्री के क्षेत्र में इतना बड़ा रैकेट चल रहा हो। सवाल ये नहीं यूपी में चल रहा है, बड़ा सवाल यह है कि प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र से चल रहा था और कोई 100, 200, 300 करोड़ का नहीं है। सुनने में आ रहा है 700 कंपनियां, कई हजार करोड़ का इंटरनेशनल मसला है ये। जब ये खुद फंसने लगे तो एक आध तस्वीर जो